तो हम बात करेंगे यूपी एएसआई क्लर्क अकाउंट्स, आरआरबी एनटीपीसी, दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल जो एसएससी करा रही है, इनकी टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे। तो यूपी एएसआई क्लर्क और अकाउंट का नोटिफिकेशन भी आपने देख लिया होगा, एक बार सुन लीजिए। यूपी एएसआई क्लर्क, इसमें इंग्लिश, हिंदी 30 वर्ड्स पर मिनट, 25 वर्ड पर मिनट, ये 85% एक्यूरेसी, 15% एरर। सेम इसमें रहेगा 15% एरर। तो इसमें एक और निकला हुआ है जो एसआई कॉन्फिडेंशियल का है, उसमें शॉर्ट हैंड मांगते हैं 80 वर्ड पर मिनट का। शॉर्ट हैंड की मुझे नॉलेज नहीं है तो सिर्फ टाइपिंग के ऊपर एक वीडियो बन रही है, लेकिन 80 वर्ड में भी उन्होंने 15% एरर अलाउड कर रखा है। इसमें भी 15% एरर वो कंसिडर कर रहे हैं। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ यूपीएसआई क्लर्क, एएसआई क्लर्क, यूपी पुलिस की मिनिस्ट्रियल की जॉब है। इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट मांगी है। वेयर मतलब कि एंड, ऐसा नहीं है कि इंग्लिश में कर दो या हिंदी में कर दो, दोनों अलग अलग करनी है क्लर्क में। इंग्लिश में 30 वर्ड की स्पीड देनी है विद 85% एक्यूरेसी, और हिंदी में 25 वर्ड की स्पीड देनी है विद 85% एक्यूरेसी। अब मुद्दा यह है कि ये टाइपिंग स्क्रीन पर होगी या पेपर मिलेगा। तो उन्होंने ऐसा कुछ डिस्क्लोज नहीं करा है, कंप्यूटर पर टाइपिंग कराएंगे, लेकिन ऑन स्क्रीन आएगा मैटर या हाथ में एक प्रिंटेड पेपर देंगे, यहां बात करनी है। बैक स्पेस उन्होंने बताया नहीं है, बैक स्पेस अलाउड रहेगा या नहीं रहेगा। तो इसको हम कुछ पिछले जो यूपी में कंप्यूटर ऑपरेटर की टाइपिंग हुई थी उसके बेस पे हम ये अनुमान लगाने की कोशिश करेंगे। जो कंप्यूटर ऑपरेटर की यूपी में टाइपिंग हुई थी उसमें स्क्रीन पर टाइपिंग हुई थी, वर्ड्स भी सामने फॉर्मेट पे हाईलाइटेड हो रहे थे, जैसे जो जो आप वर्ड लिखते जा रहे हो वो हाईलाइट होता जा रहा, और पेपर नहीं मिला था, स्क्रीन पे हुई थी, बैक स्पेस अलाउड था। ये यूपी कंप्यूटर ऑपरेटर की है, तो उसके बेस पे हम अनुमान लगा रहे हैं। लेकिन मैं आपसे कहूंगा कि आप पेपर पर भी प्रैक्टिस करके जाएं। जब आपकी स्क्रीन पर 95% प्लस की एक्यूरेसी आ जाए, और बहुत लोगों को पता नहीं लगता कहां पे हम प्रिपरेशन करें, तो पहले भी बता चुका हूं मैं, सोनी टाइपिंग ट्यूटर है। हिंदी पे जो टाइपिंग मांगी है वो मंगल फॉन्ट पे मांगी है। मंगल में भी कई फॉन्ट होते हैं, तो मंगल में भी इंस्क्रिप्ट पर मांगी है। तो सोनी टाइपिंग ट्यूटर जो है आपका SONI ना कि SONY टाइपिंग ट्यूटर है। गूगल पे आप लिखिए सोनी टाइपिंग ट्यूटर, वहीं पे लिंक आ जाएगा, लिंक में जाना, दो आएंगे, एक कुर्ती देव का आएगा, एक मंगल का आएगा। मंगल वाले सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना, उसका कुछ रिचार्ज जाता है 149 का मंथली, मतलब ये कंफर्म नहीं कितने का जाता है, वो रिचार्ज कर लेना। सारी एक्सरसाइज आपको खुल जाएंगी, लर्निंग भी आप स्टार्ट कर सकते हैं और एक्सरसाइज भी स्टार्ट करते हैं, बोले तो एक्सपर्ट वाले एक्सरसाइज पे स्टार्ट कर सकते हैं। और उसमें 95% की एक्यूरेसी जब आने लगे तब आप पेपर पे भी अपना वर्ड में टाइपिंग करते रहना, क्योंकि इन्होंने बताया नहीं है एडिटिंग टूल्स देंगे या नहीं देंगे, स्क्रीन पे देंगे या पेपर पे देंगे। तो जो कंप्यूटर ऑपरेटर में हुई थी स्क्रीन पे हुई थी, ये तो क्लर्क की हो गई। अब क्लर्क अकाउंट्स, यूपी एएसआई अकाउंट्स, इसमें इंग्लिश की मांगी नहीं है, ओनली हिंदी की करनी है आपको, सिर्फ हिंदी की टाइपिंग करनी है। वो भी 15 वर्ड पर मिनट की चाहिए, और इसमें भी 85% एक्यूरेसी और 15% एरर इन्होंने माफ कर रखे हैं। ये भी एएसआई की है, तो ये देखने वाली बात होगी कि स्क्रीन पर कराएंगे पेपर पर आएंगे। तो आप दोनों तरीके से तैयार होकर जाना, बैक स्पेस अलाउड करेंगे या नहीं करेंगे ये वहीं जाके पता लगेगा, तो इसमें भी दोनों तरीके से आप तैयार होकर जाना।
बहरहाल पुराना मैंने बता दिया कि स्क्रीन पर हुई थी, अब नया हम दोनों तरीके से तैयार हो जाएंगे, क्योंकि अगर पेपर पे आप प्रैक्टिस कर लोगे एक बार तो स्क्रीन पे और अच्छे से आपकी स्पीड आ ही आनी है। तो पेपर पे प्रिपरेशन करना इसके लिए बहुत जरूरी है। अब इसका कोई मार्क्स नहीं है, क्वालिफाइंग नेचर है। उसके बाद मेरिट, आपको लग रहा है कि टाइपिंग है तो कंपटीशन कम होगा। 30,000 रिकॉर्ड में हम देखा थे और लगभग सारे बच्चों ने ही टाइपिंग निकाल दी थी। अगर बैक स्पेस वगैरह अलाउड रहा तो बहुत बच्चे टाइपिंग निकाल लेंगे। ठीक है, आरआरबी एनटीपीसी का हम देखते हैं। आरआरबी एनटीपीसी में इन्होंने मांगा है 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश, 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में मांगा है, और हिंदी में मांगा है 25 वर्ड पर मिनट। अब इसमें अंतर क्या है, इसमें लिखा हुआ है ना और, तो यहां पे देना है आरआरबी एनटीपीसी में आपको या तो इंग्लिश में या हिंदी में, ऐसा नहीं है दोनों में देना। एएसआई में तो दोनों में देनी थी क्लर्क में, और अकाउंट में हिंदी में करनी है सिर्फ, वो भी यूपी में, यूपी पुलिस की बात कर रहा हूं मैं। लेकिन जब आरआरबी एनटीपीसी रेलवे की बात मैं कर रहा हूँ, रेलवे, तो इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट मांग रहे हैं या हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट। और इन्होंने हिंदी में दोनों ही, या तो आप कुर्ती देव कर देना जिस पे कुर्ती देव आती है, या आप मंगल कर देना। इन्होंने दोनों फॉन्ट इंक्लूड कर रखे हैं, और इन्होंने बताया है कि ये टाइपिंग होगी विदाउट एडिटिंग टूल्स और स्पेल चेक फैसिलिटी। तो विदाउट एडिटिंग टूल से टाइपिंग कराएंगे, मतलब इसमें बैक स्पेस अलाउड नहीं रहेगा, नॉट अलाउड। इन्होंने क्लियर कर रखा है बैक स्पेस अलाउड नहीं है। लेकिन ऑन स्क्रीन मैटर आएगा या पेपर देंगे प्रिंटेड, ये इन्होंने भी नहीं बताया। तो हमने इनका भी पुराने जो एम्प्लॉय काम कर रहे हैं उनसे पूछा, पेपर देते हैं ये, एक्यूरेसी इन्होंने डिफाइन नहीं कर रखी, मार्क्स नहीं है इसके भी, पेपर देते हैं और 95% एक्यूरेसी मांगते हैं। साइड से पेपर देंगे, 95% एक्यूरेसी देंगे। इसी के साथ जो नौकरी कर रहे हैं उन्होंने बोला शायद इस बार स्क्रीन पर करा दें, लेकिन वो शायद में है, अब तक तो ऐसे होती है ये। 95% एक्यूरेसी मांगते हैं, पेपर देंगे प्रिंटेड, वो आपको सामने कंप्यूटर पे टाइप करना है। स्पेल चेक फैसिलिटी नहीं मिलेगी, एडिटिंग टूल्स नहीं मिलेगा। एडिटिंग टूल्स में बैक स्पेस तो आता ही आता है, ये भी आता है कि पूरा फॉर्मेट टाइप हो गया, आपका टाइम बचेगा तो आप बीच बीच में जाके वर्ड्स जो गलत हुए उन्हें ठीक कर रहे हैं, ये भी आता है। तो वो कोई एडिटिंग टूल्स नहीं देंगे। या तो इंग्लिश में कर देनी है आपको 35 वर्ड्स पर मिनट की, या हिंदी में कर देनी है। और ये हो गया एनटीपीसी का, 95% एक्यूरेसी देनी है पेपर पे। तो जब आपकी ऑन स्क्रीन आप सॉफ्टवेयर पे 98% की एक्यूरेसी आप दिखा दें। अच्छा, जो सोनी टाइपिंग ट्यूटर मैंने अभी बताया है उसमें सारी फैसिलिटी होती है। आप बैक स्पेस, फुल बैक स्पेस अलाउड कर सकते हैं, या वर्ड टू वर्ड बैक स्पेस अलाउड कर सकते हैं, या बैक स्पेस ब्लॉक कर सकते हैं, वर्ड्स को हाईलाइट कर सकते हैं, वर्ड लिमिट सेट कर सकते हैं 500 450। तो ये जो टाइपिंग होगी ये 10 मिनट की होगी, 10 मिनट के लिए टाइपिंग कराएंगे। ठीक है, तो इसमें सब कुछ बताया हुआ है, 500 वर्ड्स हैं, हिंदी में 400 वर्ड्स हैं, 15 मिनट की ये टाइपिंग होगी, इसमें 10 मिनट में होगी, और स्पेल चेक फैसिलिटी वगैरह होंगी नहीं। अब आते हैं दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में। आपको मैंने बता दिया कि सोनी टाइपिंग ट्यूटर में आप बैक स्पेस ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं, वर्ड हाईलाइट कर सकते हैं। तो जब आप स्टार्टिंग कर रहे हैं तब आप वर्ड्स हाईलाइट करिए, बैक स्पेस को अलाउड रखिए। आप चेक करते करते बैक स्पेस की, एएसआई कर रहे हैं तो बैक स्पेस को अलाउड रखिए, एंटीपीसी कर रहे हैं तो शुरू में जब स्टार्टिंग कर रहे हैं बैक स्पेस को ऑन रखिए, मतलब बैक आप मतलब करेक्ट कर सकते हैं वर्ड्स को, हाईलाइट रखिए, सब चीज रखिए। जब धीरे धीरे आपकी उसमें स्पीड इंक्रीज हो जाए, 35 प्लस हो जाए, तब धीरे धीरे अपने आप को कठिनाई लगा देना, बैक स्पेस बंद कर लेना, हाईलाइटिंग बंद कर लेना, तब आपकी फिर स्पीड घटेगी और फिर आ जाएगी। तो शुरू में अपने आप को ईजी रखना है। ऐसा नहीं है कि इन्होंने ऐसा मांगा तो ऐसे ही, तो सीखने के लिए ईजी रखना है शुरू में। जो एक्सपर्ट है उनको ये सलाह दी जा रही है कि ऐसे से आ रहेगा। हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, ये ऐसा टेस्ट होने जा रहा है जिसमें जो टाइपिंग है 25 इसके मार्क्स भी है। मैंने पूरा नोटिफिकेशन पढ़ा जिसमें 100 नंबर का रिटन हो रहा है,
100 मार्क्स का, और उसके बाद 25 मार्क्स की टाइपिंग हो रही है। रिटन कराएगी एसएससी, उसके बाद तुम्हारा रनिंग होगी, हाई जंप लॉन्ग जंप होगी, फिजिकल कराएगी दिल्ली पुलिस, फिजिकल दिल्ली पुलिस कराएगी। उसके बाद होगी टाइपिंग, ये भी दिल्ली पुलिस कराएगी, और ये टाइपिंग होगी 25 मार्क्स की, ठीक है। और उसके बाद एक कंप्यूटर का टेस्ट और होएगा, जिसमें वर्ड एक्सेल, अगर आप बोलोगे तो इसका पूरा मैं एक पूरी डिटेल्ड वीडियो बता दूंगा कि दिल्ली पुलिस एक्चुअल में पूरे रिक्रूटमेंट प्रोसेस में आपसे क्या कह रही है। और इसमें भी 0.5 की नेगेटिव मार्किंग इन्होंने रख रखी है, ठीक है। और इसमें फिजिकल में भी जो एक्स सर्विसमैन है या एज के हिसाब से भी छूट दे रखी है उन्होंने, तो वो अगर आप चाहोगे बता दूंगा मैं। फिलहाल ये पूरा प्रोसेस है, 100 मार्क्स 0.5 की नेगेटिव मार्किंग, ये कराएगा एसएससी सिर्फ रिटन। उसके बाद फिजिकल दिल्ली पुलिस कराएगी, और ये जो टाइपिंग कराएगी 25 मार्क्स की, ये दिल्ली पुलिस कराएगी। कंप्यूटर बेस्ड ये भी क्वालिफाइंग है, फिजिकल भी क्वालिफाइंग है। ये दोनों एग्जाम दिल्ली, मतलब इसके बाद तीनों दिल्ली पुलिस कराएगी, ठीक है। आ जाते हैं टाइपिंग में। तो टाइपिंग में इन्होंने एक्यूरेसी डिस्क्लोज ही नहीं कर रखी रेलवे की तरह। एक्यूरेसी बता रखिए कितनी चाहिए हमको। और दिल्ली पुलिस मैंने बात करी थी, जो पहला 2013 में लगा हुआ है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, उनसे मैंने बात करी थी, तो उन्होंने बताया तो हमको भी पेपर मिला था। जो एसएससी टाइपिंग करा रही है वो 2018 तक पेपर देती थी, लेकिन उसके बाद अब ऑन स्क्रीन करा रही है, और उसमें भी मॉक टेस्ट लगवाती है। पहले एक मॉक कर लो, आप अपनी फिंगर सेट कर लो, 3 मिनट का रेस्ट देती है, उसके बाद ओरिजिनल टाइपिंग का टेस्ट स्टार्ट करती है 10 मिनट का। लेकिन यहाँ पे 25 मार्क्स का 10 मिनट का टेस्ट रहेगा, और इसको दिल्ली पुलिस कराएगी। तो दिल्ली पुलिस मोस्ट प्रोबेबली, मुझे पता है, पेपर देगी अलग से, मैटर देगी, ठीक है, जैसे रेलवे देगी, अलग से मैटर देगी। यहाँ पे स्क्रीन पे मिल सकता, लेकिन इन्होंने डिफाइन नहीं किया, ये हमें कंप्यूटर ऑपरेटर से पता लगा। तो दिल्ली पुलिस मोस्ट प्रोबेबली पेपर ही देगी प्रिंटेड, वो आपको सामने टाइप करना है। इसमें एक्यूरेसी डिफाइन क्यों नहीं कर रखी, क्योंकि 25 मार्क्स का टेस्ट है ये, तो एक्यूरेसी पे मार्क्स कटेंगे, ठीक। और इसमें भी इन्होंने दे रखा है इंग्लिश 30 वर्ड पर मिनट, और ये 10 मिनट का टेस्ट होगा। और हिंदी, और मैं हिंदी, या हिंदी में निकाल दो 25 वर्ड पर मिनट, और ये भी 10 मिनट का ड्यूरेशन। अब हिंदी में इन्होंने फॉन्ट भी डिस्क्लोज नहीं करे कि कुर्ती देव पे लेंगे या मंगल पे लेंगे या किसी, ये दिल्ली पुलिस ने फॉन्ट भी डिस्क्लोज नहीं करे, जो इन्हें करने चाहिए थे। इंग्लिश में 30 वर्ड की, हिंदी में 25 वर्ड की। अब ये क्वालिफाइंग नहीं है, क्योंकि जो इसमें ज्यादा स्पीड निकाल देगा उसको ज्यादा नंबर मिलेंगे, जो स्पीड कम निकाल देगा उसको कम नंबर मिलेंगे, और जिसकी इससे नीचे आएगी उसको ये देखने वाली बात होगी कि मार्क्स देंगे या रिजेक्ट कर देंगे। ये दिल्ली पुलिस का है, तो उन्होंने 25 मार्क्स का रखा है, ये दिल्ली पुलिस डिसाइड करेगी। तो आपको 30 वर्ड की तो स्पीड लानी ही लानी है, ये नेट स्पीड होनी चाहिए आपकी, ग्रॉस नहीं होनी चाहिए। हिंदी की 25 वर्ड की लानी ही लानी है, बाकी एक्यूरेसी के भी नंबर कटेंगे और स्पीड के भी नंबर कटेंगे। स्पीड जो जितनी ज्यादा लेके आएगा वो उसको उतने नंबर मिलेंगे। तो इसको 30 वर्ड पे इन्होंने बता दिया कि 25 मार्क्स मिलेंगे। अब स्पीड अगर इससे घटती चली जाएगी तो आपके नंबर भी 25 से घटते चले जाएंगे। 100 मार्क्स इधर हो गए, 25 इधर हो गए, बाकी ये दोनों क्वालिफाइंग है। ये दिल्ली पुलिस का होगा, ये टाइपिंग दिल्ली पुलिस की होगी। तो तीनों टाइपिंग का पुराने जो एम्प्लॉइज है उनसे पूछ के, प्लस और एक दो हैं हमारे जानते हो, उनसे एक्सपीरियंस जो अलग अलग पेपर के अलग अलग टाइपिंग हो गए, फाइनल मेरिट से बाहर हो गए थे, उनसे हमने कॉल करके पूछा है, और उस बेस पे ये वीडियो बनाई गई है। अगर आपको दिल्ली पुलिस का पूरा वीडियो अगर आपको चाहिए तो कमेंट कर देना, आई विल ट्राई टू अपलोड ऑल द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग दिल्ली पुलिस एग्जामिनेशन। ओके, थैंक यू।